जिनकी गुजारिश थी कि हमारे पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं है तो कोई मुनासिब जोड़ा लगाएं जो हमारे लिए बेनिफिशियल हो, तो आपके लिए लुटीनो रेड आई का डीएनए मेल है, रिंग नंबर 440 इनटू लुटीनो रेड आई डीएनए फीमेल, रिंग नंबर 332। तो इस जोड़े में से आपके पास सारे के सारे बच्चे लुटीनो रेड आई आएंगे और ये जोड़ा आपको फाइनल मिलेगा 15,000 रुपए का। लुटीनो रेड आई के डीएनए मेल, रिंग नंबर 405 into albino black eye split red eye, ring number 421, DNA female। इसमें से आपके पास लुटीनो ब्लैक आई, लुटीनो रेड आई निकलेंगे और वो स्प्लिट ब्लू होंगे और वो आगे जाकर अल्बाइनो रेड आई और अल्बाइनो ब्लैक आई निकालेंगे। Yes, there's the variation. That's the orthodox off spinner on the left, and then this is the variation called the Sudoku. Lutino red eye DNA male, ring number 40 into Lutino red eye DNA female, ring number 352। इसमें से भी आपके पास सारे के सारे बच्चे लुटीनो रेड आई आएंगे।